चलो भाई, बहुत दिन हो गया कुछ खुराफाती काम नहीं किए। आज बनाते हैं एक खतरनाक पावरफुल एम्पलीफायर अपने हाथों से। ओए अरे भाई साहब, सिस्टम हिल गया मोहल्ला। अरे तेरी। तो तुम लोगों में से किसी को अगर सस्ते में पिछवाड़े की मसाज करवानी है तो इधर हमारा सेटअप के ऊपर ऐसे बैठो, एकदम राजा की तरह एकदम लेट के बैठो, ठीक है। पिछवाड़े की तो पूरा ही हजामत हो जाएगी। एम्पलीफायर की केस के लिए मैं ये वाला कंप्यूटर का बक्सा यूज करने वाला हूँ। ये काफी बढ़िया है और मोर देन सफिशिएंट स्पेस है और इसमें कूलिंग फैन लगाने का बंदोबस्त भी है। और ये होगा हमारा कैबिनेट ब्रीफकेस वाला। और सप्लाई के लिए मैं यूज करने वाला हूँ ये वाला 40040 का ट्रांसफॉर्मर, एमवी कलेक्शन वाला। काफी हेवी है, मजे दिलाता है। ये बहुत ज्यादा हेवी है यार। आधा ईट है, आधा नहीं, उससे भी बहुत ज्यादा वजनदार है। नेक्स्ट मेन एम्पलीफायर में मैं यूज करने वाला हूँ ये 300 वॉट का मोनो एम्पलीफायर, जो कि बहुत ही शानदार है। तुम लोगों ने देखा है इसका टेस्टिंग, अगर नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह होगा, देख लेना। बहुत ही खतरनाक हिलाओ पावरफुल माल है कि मजा दिला देता है। साथ ही मैं एक कूलिंग फैन यूज करने वाला हूं, क्योंकि ये ससुरा जो है बहुत ज़्यादा हीट जनरेट करता है कि बैठे बैठे तुम यहाँ पे चावल उबाल लो तो ठंडा रहे बेचारा और कहीं जल जुल फट फुट ना जाए है। उसके लिए मैं ये वाला फ़ैन यूज़ कर रहा हूँ। बहुत ही पावरफुल, एकदम अल्ट्रा हाई स्पीड वाला है। और प्री एम्पलीफिकेशन सेक्शन के लिए मैं ये वाला जो है कार एम्पलीफायर यूज़ कर रहा हूँ। और इसकी तारीफों के पुल बांधते हुए मैं थकने नहीं वाला, क्योंकि बहुत ही खतरनाक एम्पलीफायर है ये, घर के लिए भी गाड़ियों के लिए भी। 4 चैनल आउटपुट करता है और धमाकेदार है। तो इस वाले एम्पलीफायर को इसके अगवाड़े में घुसेड़ देंगे। घुस जा साले, घुस घुस घुस। अरे घुस गया, वाओ नाइस एकदम। ओए होए होए, क्या लुक आ रहा है, आय हाय मजे आ गए, एकदम परफेक्टली ब्लेंड हो चुका है। अरे सूरज मामा, इतना हीट का है, मार रहा है अपन का गांड जलाने का प्लान है का? गिरना मत। मामू निकल गया, कोई नहीं, इसको लगा देते हैं। हम लोग का सबसे पहला काम था फ्रंट पैनल फिट करना, जो कि मैंने यहाँ पे कर दिया है। फैन को बाजू में रखते हैं, एम्पलीफायर को भी उठा के बाजू में रखते हैं। जो ट्रांसफॉर्मर है और इसको चलाने के लिए जो पावर सप्लाई है उसका बंदोबस्त करता हूँ। आजा बेटे, आज मेरा क्या होगा भाई, सब कुछ गिर रहा है अपने हाथों से। तो इस एम्पलीफायर के लिए सेपरेट मैं इस वाले SMPS का उपयोग करने वाला हूं, जो कि इधर अच्छे से लग जाएगा। आई थिंक लगना तो चाहिए। हाँ ऐसे लगेगा। ट्रांसफॉर्मर को भी हटा देता हूँ यहाँ पे फिलहाल के लिए। सबसे पहले ना मैं इस वाले SMPS को इसके साथ कनेक्ट कर लेता हूँ। इसके साथ कनेक्ट करने के लिए कुछ कनेक्टर्स हैं मेरे पास, जो कि ये वाले हैं। ऐसे इसको कनेक्ट करना बच्चों का खेल है। इसको इधर नीचे बाजू में घुसेड़ो। ये हमारा प्लस वाला है, जो कि हम दोनों का इधर जो है इससे घुसेगा। देखो भाई, SMPS के साथ प्रॉपर अच्छी तरीके से केबल मैनेजमेंट करते हुए मैंने इस एम्पलीफायर का फ्रंट पैनल का कनेक्शन इसमें कर दिया है। और ऑफ कैमरा मैंने ये कनेक्टर भी जोड़ दिया है, क्योंकि ये हमारा स्पीकर आउटपुट वाला कनेक्टर है, जो कि इधर पीछे घुसेगा इसके पिछवाड़े में। चलो इसको घुसा ही देते हैं, फाइनल हो जाएगा। चलो इसको घुसा दिए, इसको इधर पीछे रख के इसके पिछवाड़े से निकाल। फिर से गिर गया। रे आज मेरा क्या हो रहा है, मेरे हाथ से बहुत कुछ गिर रहा है आज। ये रहा हमारा ट्रांसफॉर्मर, जो कि इधर कोने में खोपचे में बैठेगा। हाँ ये काफ़ी सही है। चलो भाई इस पे कनेक्शन कर लेते हैं वो वाले नट बोल्ट वाले। मैंने एक कंप्यूटर बनाया था, उसी का नट बोल्ट यहाँ पे बहुत सारा पड़ा हुआ है। चलो इसको लेके यहाँ पे लगा देते हैं। बैड न्यूज़ गाइज, मेरे को ये SMPS खोलना पड़ा। इसको खोलने का रीज़न है कि यहाँ से हमको पावर सप्लाई भी तो लेना है ट्रांसफार्मर के लिए। मैं बहुत सारे तारों का झंझाट नहीं चाहता, सिंपल सा रखना है मेरे को। तो यहाँ से लूप ले लूँगा मैं एक सप्लाई का। चलो वो ले लेते हैं। चलो पावर सप्लाई को इधर फिट कर दिया हूँ, पिछवाड़े में से पावर के तार निकाल लिया हूँ। और इधर मैंने फ़ैन भी फिट कर दिया है कूलिंग के लिए। हाँ अच्छा, कूलिंग के लिए एकदम बढ़िया फ़ैन लगा हुआ है, जिसका कनेक्शन मैंने यहाँ पे कर दिया है। अब इनका सारा कनेक्शन नीचे घुसेड़ो भाई साहब। तो भाई ट्रांसफार्मर वार्मर सब कुछ रेडी है। अब बस एम्पलीफायर को इधर बिठाना है। एम्पलीफायर को बिठाने से पहले हमको
इसका पिछवाड़ा आइसोलेट करना पड़ेगा। हाँ, आइसोलेट करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि बिना आइसोलेट करेंगे ना तो शॉर्ट सर्किट हो गया, हमारा बोर्ड जल ही जाएगा। तो इसको इधर रख के इस तरीके से, हाँ चलो भाई एकदम बढ़िया है, नाइस, एकदम कूल। तो भाई देखो काम का प्रोग्रेस इतना हुआ है कि ग्लू गन की मदद से मैं इसको चिपका दिया हूँ, काफ़ी सख्त हो चुका है। इस पर थोड़ा सा सोल्डरिंग करना बाकी है जो मैं बाद में कर लूँगा। अभी बस यहाँ से जो इनपुट है उसको इधर घुसाना है, उसका बंदोबस्त करना है। चलो करते हैं फटाफट। चलो एम्पलीफायर को भी इधर बिठा दिया हूँ। अब थोड़ा सा ना इधर हमको सोल्डरिंग करना पड़ेगा। ससुरा ये खुल रहा है, एकदम खुल ही गया ऑलमोस्ट, देखो ये खुल गया। चलो इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं और इसका मेन पावर सोर्स जो है इसको भी नीचे लगा लेते हैं। तो भाई साहब सब कुछ कनेक्शन वगैरह करने के बाद, एम्पलीफायर लगाने के बाद, इसके साथ मैंने ये RCA जैक के थ्रू कनेक्शन कर दिया हूँ इनपुट, जो कि इसका इधर पिछवाड़ में लगेगा। तो कुछ इस तरीके से एम्पलीफायर रेडी हो चुका है। तो मोमेंट ऑफ ट्रूथ है कि ऑन होता है कि नहीं। चलो 3 2 1। वाह, लेकिन नॉइज़ बना रहा है यार, ग्राउंडिंग करना पड़ेगा, ग्राउंडिंग। सब कुछ बढ़िया तरीके से चल तो रहा है लेकिन नॉइज़ बना रहा है, नॉइज़ फिक्स करना पड़ेगा, इसका ग्राउंडिंग बॉडी से कहीं जोड़ना पड़ेगा, फिर जाके सही हो जाएगा। चलो करते हैं। भाई साहब हमारा एम्पलीफायर रेडी हो चुका है, कुछ इस तरीके का है ये। जब ऑन करते हैं देखना कैसा जेट फैन का जैसा आवाज़ आता है। ओए ओए, यहाँ पे एक फ़ैन लगा हुआ है इस बोर्ड को कूल करने के लिए, यहाँ पे फ़ैन लगा हुआ है इस SMPS को कूल करने के लिए। अंदर का सारा माल मसाला ये है। अभी मैं तुम लोगों को जस्ट डेमो सुनाऊंगा, जस्ट डेमो। पहले इसको ऑन कर लेते हैं। मैं भूल जाता हूँ गाइज, हमारा प्लेयर भी ऑन हो चुका है, ब्लूटूथ मोड पे कर लेते हैं। अरे बहुत हुआ बहुत हुआ, चलो इसको लेके चलते हैं, इसकी टेस्टिंग करते हैं द अल्टीमेट लेवल। अरे मामू बंद हो जा। अरे बंद काहे नहीं हो रहा? अरे होगा होगा, बंद होगा, कुछ तो दिक्कत है, होगा होगा। चलो भाई बंद हो गया। इधर को ठहर, हाँ भी इधर ठहर भाई, हाँ तू भी इधर ठहर, हाँ इधर आ जा बेटे। को इधर रखना है हमारा मेन एम्पलीफायर को, नीचे ही रखता हूँ, अच्छा रहेगा, मिट्टी में ग्राउंड टू अर्थ रहने वाला है ये। चलो भाई फटाफट से कनेक्शन कर लेता हूँ। कनेक्शन क्या ही करूँ, बहुत मैंने दिखाया कि इसका कनेक्शन कैसे करूँ। चलो मैं ऑफ कैमरा फटाफट कनेक्शन कर लेता हूँ, फिर मिलता हूँ तुम लोगों से। साहब देखो अपन सब रेडी कर दिया हूँ, हमारा प्यारा एम्पलीफायर इधर खड़ा है जिधर सारा माल मसाला लगा हुआ है। साथ ही में एक ये जो हमारा मतलब ये कार एम्पलीफायर है, इसके पिछवाड़े में ये 2 स्पीकर लगा दिया हूँ, और ये हमारा 300 वाट का मोनो जो है इसके पिछवाड़े में मैं यहाँ पे ये 2 12 इंची वाले लगा दिया हूँ, रिवर्स बेस वाला, और यहाँ पे 6 इंची के 2। मेरा तो यार सब्र नहीं हो रहा, चलो फटाफट टेस्टिंग शुरू करते हैं। और पहले ही बोल दूँ, मैंने यहाँ पे कोई बेस बूस्ट वगैरह कुछ नहीं लगाया है, सिंपल नॉर्मल है। चलो सुनते हैं। ओए ओए वोकल क्वालिटी सुन रहे हो, मजा आ रहा है। ऑन किया तो तबाही का मंजर देखेगा। फाड़ रहा फाड़ रहा।
आई थिंक बहुत हो चुका है। बहुत देर से चला रहा हूँ। जेट फैनों के जैसे आवाज़ आ रहा है। गर्म तो बिल्कुल नहीं है इसका, कुछ एकदम ठंडा है। लेकिन हाँ, अभी थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी टेस्ट करता हूँ। अपुन का टेस्टिंग होगा और फ्रीक्वेंसी नहीं होगा, ऐसा तो कभी नहीं हो जा सकता। चलो 60 हर्ट्ज। सब कुछ हिलन लगा। हिल गया। तो तुम लोगों में से किसी को अगर सस्ते में पिछवाड़े की मसाज करवानी है तो इधर हमारा सेटअप के ऊपर ऐसे बैठो, एकदम राजा की तरह एकदम लेट के बैठो, ठीक है, और चला दो एक अल्ट्रा लो फ्रीक्वेंसी वाला गाना। ओए पिछवाड़े की तो पूरा ही हजामत हो जाएगी भाई साहब। चलो भाई, बहुत टेस्टिंग तो कर लिया। अपन का ओपिनियन ये है कि बहुत ही धमाकेदार माल बना है। मेरा ख्वाब था कि इसके अंदर और भी एम्पलीफायर्स घुसेड़ूंगा, लेकिन ज़रूरत नहीं है भाई। मेरे आउटपुट एक्स्ट्रा पड़े हुए हैं। इसी ने जो फोड़ा है ना, माहौल जो बनाया इसने, मज़े आ गए। और मतलब कि काफ़ी ही अल्ट्रा प्रो मैक्स लेवल का एम्पलीफायर बना है ये। हाँ, देखने में उतना अच्छा ना हो शायद, लेकिन कोई नहीं, जब इसको बंद कर देंगे तो अच्छा हो ही जाएगा। हाँ चलो भाई, तो आज के वीडियो में इतना ही बेटुआ। सब्सक्राइब ठोक देना है, ठोक देना सब्सक्राइब। तो इतनी देर तक वीडियो को देखे हो तो लाइक तो बनता है, और सब्सक्राइब कर देना। नए आए हो तो। मैं मिलता हूँ तुम लोगों से अगले वीडियो में। गुड बाय।